असलमकुम दोस्तों मैं फ़िलहाल हूँ करबला के अंदर ये बहुत ही होली सिटी या फिर होली जगह है मुसलमानों के लिए चाहे वो मुसलमान सुन्नी हो या फिर शिया हो क्योंकि ये ग्रुप तो बाद में डिवाइड हुए अहले बैत तो पहले से चले आ रहे हैं हज़रत अली रजी अल्लाह अन्हु के दो फर्जन एक हज़रत हुसैन और एक हज़रत अब्बास रजी अल्लाह तन यहाँ पर मदफ़ून है और ये जगह करबला जो कि जंग का मैदान है यहाँ पर इस जगह पर जंग हुई थी ये आप देख सकते हो एक ज़माने में यहाँ पर ये वही मैदान है जहाँ पर जंग हुई थी और शहीद किया गया था आले बैद को हज़रत हुसैन रजी अल्लाह तनों की फ़ैमिली को और हज़रत अब्बास रजी अल्लाह तह की फैमिली को कुछ बहत्तर लोग यहाँ पर शहीद किए गए थे जो कि मदीना से निकले थे और यहाँ पर उनको रोक लिया गया था बहुत सारे वाकयात हुए इस जगह के अंदर आप लोगों को मैं यहाँ पर तारीख नहीं बताऊँगा बल्कि यहाँ पर एक ब्लॉग बनाने वाला हूँ यह ब्लॉग यहाँ पर अंदर ज़ियारत कराऊँगा अंदर की और यहाँ पर दोनों जियारत में आप लोगों को कराऊँगा और यहाँ पर आप पीछे देख सकते हैं ये है हज़रत अब्बास रजी अल्लाह अन्हु का मकाम और उस तरफ़ है हमारे हज़रत हुसैन रजी अल्लाह अन्हु का मकाम और ये बीच की जगह जो कही जाती है इसे बैनल हरमैन कहते हैं यानी कि दोनों हरम के बीच की जगह ये कहलाती है और यहाँ पर ही मुहर्रम वगैरह के अंदर मुहर्रम के महीने में यहाँ पर ये शे हजरत वॉक करते हैं वहाँ से यहाँ पर तक उसको बोलते हैं अरबैन वॉक बोलते हैं तो वो सब डिटेल में आपको तारीख़ जो हुआ किया हुआ था तारीख के अंदर वो मैं आपको इन अलग से मुस्तकिल ब्लॉग बना के आपको बताऊंगा मुस्तकिल वीडियो बना के आपको बताऊंगा क्योंकि ये तो समझो अंदर कैमरा अलाउ नहीं है उस दिन मैं रात को आया था बहुत ही ज़्यादा रश था कैमरा शख्स तो यहाँ पर ये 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 अलाउ नहीं है कैमरा अंदर लेके जाना तो उस दिन मैं रात को गया था बहुत ही ज्यादा रश था और कैमरा भी अलाउ नहीं किया गया था तो मैं आपको बराबर बता नहीं पाया तो आज इन सुबह के वक्त में मैं आया हूँ और अंदर की ज़्यादात आपको कराने की कोशिश करूँगा तो ये फ़िलहाल अभी मैं आपको जियारत कराऊँगा वहाँ पर और यहाँ पर अब यहाँ पर मैं आपको बता दूँ किन किन हजरात की मज़ार है किन किन हजरात को मदफ़ून किया गया है यहाँ पर है हज़रत अब्बास रजी अल्लाह तन और हुसैन रजी अल्लाह रज़ील्ल उनके औलाद अली असगर अली अकबर और यहाँ पर अंदर है कि जहाँ पर उनके खेमे लगाए गए थे वहाँ पर उस जगह को भी निशानदेही की गई है कि इस जगह पर आप लोगों के खेमे लगाए गए थे और जिस जगह पर शहीद किया गया था जिस जगह पर तीर लगी थी वो सब जगह इन जगह के अंदर इन्होंने निशानदेही की ताकि लोग जियारत कर सकें मैं भी इसी नियत से आया हूँ ज़ियारत करने की वजह से ये तो सहाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और आले बैत है तो ये दोनों वजह से मैं यहाँ पर जियारत करने के लिए आया हूँ और आप लोगों को भी दिखाता चलूं अंदर इन कैसे जियारत होती है और उसके बाद में यहाँ पर आस पास में भी दूसरी बहुत सारी जगह है जहाँ पर हदीस के अंदर ज़िक्र आया है अब आपको बताऊँ कि यहाँ पर हज़रत हुसैन और उनका काफ़िला यहाँ पर क्यों आया था जैसे कि आपको मालूम है कि वो खिलाफत का सिलसिला था लोगों ने ख़त लिखा कि हज़रत अली चूँकि कोफा में आ चुके थे और कोफा के अंदर ही यहाँ पर उनका इंतकाल हुआ तो हज़रत अली यहाँ पर बहुत टाइम से मौजूद थे तो जब इन्होंने ख़त लिखा हज़रत हुसैन को कि आप आ जाओ हम आपका साथ देंगे क्योंकि हज़रत हुसैन ने सोचा कि हमारे वालद साहब यहाँ पर कई अरसों से यहाँ पर ही थे तो ये उनके मानने वाले हैं फॉलोअ है तो हम इनकी बात मानते हैं और इनके भरोसे यहाँ पर आते हैं जब आए तो यहाँ पर रास्ते में चार हज़ार के लश्कर ने रोक लिया और फिर जो मामला हुआ आप लोगों को मालूम ही है और इन उसको अलग से वीडियो के अंदर मैं डिटेल में, में तारीख़ी वीडियो बना के आपको बताऊँगा फ़िलहाल तो अभी हम अंदर जाते हैं यहाँ से फिर हम ज़्यादात करेंगे हज़रत अब्बास रजी अल्लाह तन के उसके बाद में ज़्यादत करेंगे यहाँ पर हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तन और जो जो मकामा है अंदर बोल नहीं पाऊँगा ये कैमरा तो मुझे जमा करा देना पड़ेगा तो मैं आप लोगों को ये फ़ोन के ज़रिए से रिकॉर्ड करूँगा उसके बाद में वॉइस वगैरह करके इनशा आप लोगों को ये बताऊँगा यहाँ पर से अंदर जूते जमा कराने होंगे आप लोगों को और जूते जमा कराना यहाँ पर फ्री है तो यहाँ से ये देखो ये एंट्रेंस है हज़रत अब्बास रजी अल्लाह तनों के श्राइन के लिए जहाँ पर मदफ़ून है और को बहुत ही ज़्यादा रश था और लाइटिंग वग़ैरह भी आपने देखी मैं दूसरा वीडियो भी ऐड कर दूँगा यहाँ पर अच्छा बहुत सारे लोगों को ये सवाल होता है कि यहाँ पर आके लोग करते क्या है तो देखो ये नमाज़ पढ़ने की जगह है यहाँ नमाज़ पढ़ते हैं है, कुरान रखा हुआ है कुरान पढ़ते हैं और यहाँ पर अंदर है हजरत अब्बास रजी अल्लाह के कब्र मुबारक तो यहाँ से अभी अंदर ही जाऊँगा यहाँ जो ऊपर मशिकीज़ा लगा हुआ है उनके बारे में आता है कि ये अपने छोटे बच्चों के लिए पानी लेने के लिए गए थे जिन्हें प्यास लगी थी तो रास्ते के अंदर ही उन्हें शहीद कर दिया गया उनका एक हाथ काट दिया गया फिर दूसरा हाथ काट दिया गया तो इसी वजह से निशानी के तौर पर ये मशगज़ा लगा हुआ है अभी मैं अंदर से भी आप लोगों को बताऊंगा, तो लोग जाकर यहाँ पर मजार को टच करते हैं आप लोगों को दिखाओ देखो यहाँ मैं यहाँ पर हूँ इमाम अब्बास रजी अल्लाह तुम के मकाम पर और यहाँ से मैंने एक कुरान उठाया है आप लोगों को बताने के लिए बहुत सारे लोगों को ये सवाल होता है कि क्या शियाओं के कुरान डिफरेंट है उनके पारे कम होते हैं तो ये कुरान मैंने उठाया मैंने यहाँ पर अभी बैठ के आधा सुपारा तिलावत भी किया तो आप लोगों को ये दिखाओ ये है यहाँ क़ुरान और ये पहली सूरत है सूरह फातिहा सूरह बकरा और सब चीज़ सही लग रही है आखिर में देखते हैं यहाँ पर सूरतों के नाम भी दिए गए हैं सूरतों के नाम है लाइन से और यहाँ पर 114 सौ सूरत बताई जा रही है और आखिरी सूरत भी है सुर नास तो क़ुरान सुन्नी और शिया का कुरान तो सेम है कोई फ़र्क़ नहीं है इसमें मैंने यहाँ पर आधा अदा तिलावत की बैठ के मुबारक जगह पर और सोचा कि आप लोगों को भी बता दूँ जो बहुत सारे लोगों में ग़लत फहमियाँ होती हैं फैलाई जाती हैं तो उसको दूर करने के लिए यह वीडियो आपके सामने मैं बता रहा हूँ यहाँ पर मैंने आप लोगों को ज़्यादात है हज़रत अब्बास सलाम के बाद लोगों को कंफ्यूजन होता है कि सलाम बोले रहा बोले रज़ी अल्लाह बोले देखो सलाम तो सबके लिए कहा जा सकता है कि उन पर सलामती हो लेकिन ख़ास तौर से हम लोग अम्बिया इस्तेमाल करते हैं तो इसी वजह से कन्फ्यूज़न ना हो तो आप रजी अल्लाह बोल सकते हैं रमतल आल बोल सकते हैं तो यहाँ पर अभी मैंने आप लोगों को जियारत कराई और अंदर कुरान भी आप लोगों को बताया कि शिया हो कि कुरान कैसे होते हैं बिल्कुल सेम होते हैं मैंने उसके अंदर कोई फ़र्क़ नहीं पाया मैंने कम से कम अलग अलग, अलग जगह से तीन चार सफ़े पढ़े जैसे कि मैं हाफ़िज़ कुरान हूँ तो मुझे अंदाज़ा हो जाता है कि इसमें कोई गड़बड़ तो नहीं है तो सूरत में एक सौ चौदह सूरतें हैं और शुरू आखिरी सूरत की तरतीब वगैरह भी सब सेम है और कुरान की आयत भी कोई तकलीफ अब पूरा तो मैंने नहीं पढ़ा लेकिन जितना पढ़ा उसके हिसाब से मैं आपको कहूँगा कि इसके अंदर कोई भी इधर उधर नहीं है अब यहाँ से हम लोग निकले तो वहाँ पर जाएंगे इमाम हुसैन रजी अल्लाह तन के मकाम पर और वहाँ पर बहुत सारे शुहदाओं के मकाम भी है उनको भी वहाँ पर दफन किया गया है और रास्ते के अंदर यहाँ लोग बहुत सारे नीचे कालीन वगैरह बिछा के बैठते हैं और यहाँ पर जो साइड में जो जगह है उसमें छत वग़ैरह लगाई गई है वहाँ पर लोग सोते हैं समझो कितने लोग आते हैं बग़ैर होटल वग़ैरह के तो वहाँ पर साइड पे आप देख सकते हो साइड पे वहाँ पर नीचे मैंने देखा वहाँ से पास वहाँ पर वीडियो बनाना अच्छा नहीं है औरतें भी सोती है वहाँ पर आदमी भी सोते हैं तो जगह पकड़ लेते हैं और वहाँ पर वो लोग वहाँ सोते हैं इस तरफ भी जगह है बहुत बड़ी और इस तरफ भी जगह है बहुत बड़ी आप लोग यहाँ से देख सकते हैं वो पूरी जगह है और यहाँ पर लोग नीचे इफ्तारी के टाइम पर अभी फ़िलहाल बैठते हैं और ये मुहर्रम के महीने में तो समझो फुल होता है कि यहाँ से वहाँ जाते हैं लोग एकदम चलने की जगह नहीं होती फ़िलहाल अभी सुबह के वक्त में मैं आया हूँ शाम के वक्त में ये सब लाइट वगैरह चालू हो जाती है लाल कलर की लाइट लगाते हैं आपने देखा मेरे पास आज का वीडियो है मैं आपको यहाँ पर वीडियो में डाल दूँगा तो अभी फ़िलहाल सुबह के वक्त ख़ास तौर से इसी वजह से आया हूँ ताकि खाली मिले और थोड़ा अच्छा वीडियो आप लोगों को मैं प्रेजेंट कर सकूं तो यहाँ पर अभी पहुँच चुके हैं इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तार के मकाम पर और दूसरे कई शुहदा भी यहाँ पर मरफून है तो वैसे ही अलग अलग यहाँ से दरवाज़े होते हैं कि आप यहाँ से भी दाखिल हो सकते हैं वहाँ से भी दाखिल हो सकते हैं वैसे ही यहाँ पर मुझे चप्पल जमा करानी होगी और ये कैमरा भी जमा कराना होगा तो ये दोनों चीज़ में जमा करा के फिर आपको अंदर लेके जाता हूँ औरतों का एंटर होने का रास्ता ये अलग है आदमियों का वहाँ पर अलग है और जगह जगह पर लॉकर भी बने हुए हैं अगर आपको लॉकर लेके लेकिन यहाँ पर जूते जमा कराना है कैमरे जमा कराना फ्री ऑफ चार्ज है कोई पैसे नहीं लगेंगे आप जमा करा के अंदर जाओ अभी यहाँ पर एंटर हो रहा हूँ ये इमाम हुसैन रजी फैरान के मकाम पर मैंने यहाँ पर जूते जमा करा दिया और अपना कैमरा जमा करा दिया फ्री ऑफ चार्ज है। आपको खाली गेट याद रखना है कि कौन से गेट से आप दाखिल हुए क्योंकि चारों तरफ से एंटर हो सकते हैं सीधा जाऊंगा यहाँ पर मैं इमाम हुसैन रजी अल्लाह तक के मकाम पर वहाँ से जा सकते हैं यहाँ से जा सकते ये मकाम है जहाँ पर आप लोगों के खेमे लगाए गए हैं तो ये मैंने आप लोगों को जियारत कराई इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला के मज़ार की अब यहाँ से दो तीन जगह और है जहाँ पर जहाँ पर हज़रत अब्बास रजी अल्लाह तआला तनों के हाथ को शहीद किया गया था वो जगह अलग है अलग अलग, अलग जगह है जो यहाँ पर जो वाक्यात पेश हुए थे तो उस जगह को स्पॉट बना के वहाँ पर निशानदही कर दी गई है ताकि लोग वहाँ पर ज्यारत कर सकें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बीच में मैं खड़ा हूँ यहाँ पर हज़रत हुसैन और हजरत अब्बास हो के आप लोगों को थोड़ा बाहर का भी यहाँ माहौल दिखाओ यहाँ पर लेकर सलाम भाई किधर है पुराद। दर्यार पुराद। दर्यार पुराद। दर्यार पुराद। ये लेके जाओ ये आखर, ये ये अच्छा, इस तर... आखर में से? तो आपको इस तरफ है वहाँ जाके आपको थोड़ा दिखाओ तो इस गली से अभी हम लोग जाने वाले हैं जहाँ पर है मकाम अली अकबर अली अकबर जो कि हज़रत हुसैन रजी तन के, के साहबजादे हैं उनका यहाँ पर मकाम है रास्ते में बहुत सारी दुकानें भी है और ये फ़ोटो भी जहाँ पर जगह जगह पर लगी हुई होती है तो आप देख सकते हैं अभी मैं पहुँच के आपको बताऊँगा अब यहाँ से मकाम आने वाला है अली असगर का यह भी हजरत हुसैन रजी तन के बेटे हैं, जो कि बहुत ही छोटी उम्र के अंदर इनको भी शहीद कर दिया गया दूध पीते बच्चे थे इसी वजह से यहाँ पर झूला बनाया गया है लोग यहाँ पर आके बच्चे के, के कपड़े लेते हैं झूले के अंदर रखते हैं झूला झूलाते हैं और यहाँ पर रोते हैं तो ये भी चीज़ आपको बता रहा हूँ यहाँ पर है मकाम असगर तो अभी आप लोगों को एक दूसरी ज़्यादात कराऊँगा यहाँ पर जिसके बारे में हदीस में आया है दो तीन हदीस है मैं आपको वहाँ चल के डिटेल बताऊँगा मैंने एक वीडियो शॉर्ट रील भी बनाया था इसके ऊपर कि चार दरिया जो कि जन्नत में से चार नहरें जो कि जन्नत से बहती है एक तो हो गया फ़ुरात एक तो हो गया दरिया नील और दो मैंने आप लोगों को बताए थे तो यहाँ पर अभी मैं पहुँचने वाला हूँ उस दरिया के पास में तो ये है यहाँ पर दरिया फ़ुरात अभी ये रियल ओरिजिनल दरिया तो नहीं है बल्कि यहाँ पर उसका एक एक्सटेंशन निकाला गया है और तो दरिया में से यहाँ पर फुरात का यहाँ पर एक एक्सटेंशन निकाला गया है अब कहा जाता है कि वहाँ पर जो अब्बास रजी अल्लाह रजील त वहाँ से नहीं आए थे पानी लेने के लिए लेकिन रास्ते के अंदर उन्हें शहीद कर दिया गया है यहाँ से मैं वॉक करते हुए आप पाँच दस मिनट का फासला है पाँच दस मिनट वॉकिंग करते हुए आपको यहाँ पर आ सकते हैं तो ये आप देख सकते हैं ये दरिया में से एक्सटेंशन निकाला और तो ये दरिया फुरात का पानी कहा जाता है अब दरिया के बारे में फुरात के बारे में हदीस में आया है कि इसका पानी सूख जाएगा कयामत से पहले पहले और इसके अंदर से सोना निकलेगा जिसके लिए लोग लड़ना शुरू करेंगे और सौ में से एक परसेंट लोग उसमें कामयाब होंगे बाकी नाइन्टी नाइन परसेंट लोग उसके अंदर मारे जाएंगे इस दरिया के बारे में तो ओरिजिनल दरिया जाऊँ वहाँ मैं जाने की कोशिश करूँगा आप लोगों को बताने की कोशिश करूँगा तो आप लोगों को ओरिजिनल दरिया बताने की मैं इंशाल्लाह कोशिश करूंगा वहां तक पहुंच के कि उसका पानी कैसा क्या सूख रहा है हालांकि जो जो तारीख बयान करते हैं और जो, जो जोग्राफ़ी बयान करते हैं उनके हिसाब से वो दरिया रियल में सूख रही है तो आप यूट्यूब वगैरह में या फिर नेट पर भी सर्च करोगे तो दरिया के बारे में आपको पता चल जाएगा तो क़ैम से पहले पहले वो सूख जाएगी और उसके अंदर से सोना निकलेगा बाद लोग कहते हैं कि सोना यानी कि तेल या फिर ऑयल या फिर पेट्रोल वगैरह नहीं लेकिन पेट्रोल की वजह से लोग इतना नहीं लड़ेंगे जो एक दूसरे को मारने लगेंगे बल्कि सोना की वजह से लूटने के लिए लोग लड़ने लड़ेंगे और उसमें से 99 परसेंट लोग मारे जाएंगे तो यहाँ पर इन लोगों ने भदक ला के छोड़ी हुई है और यहाँ पर लोग आके गिरिया भी करते हैं और होते हैं कि ये वही पानी है जो नसीब नहीं हुआ आले बैत को यहाँ पर देखो बहुत सारी दबक यहाँ पर बीच में भी कुछ बनाया हुआ है यहाँ पर तो देखो एक बड़ा बाजार नज़र खुराक के सामने बहुत बड़ा बाजार है और बहुत सारे लोग हैं अभी सुबह के ग्यारह साढ़े ग्यारह कुछ बज रहे तो रमजान का महीना है और ये देखो टी शर्ट्स हो गए यहाँ पर सवेनियम हो गए बर्तन हो गए बहुत सारी चीज़ है यहाँ पर इतना बहुत थोड़ा ऑकवर्ड भी लगता है मेरे को सब यहाँ पर ब्लैक के अंदर है मैं यहाँ पर वाइट के अंदर हूँ यहाँ पर अभी चार पांच लोग बैठ के खा रहे थे तो ये आदमी ने बोला कि रमज़ान में रोज़ा नहीं है तो बोला हम लोग मुसाफिर हैं तीन औरतें थी एक आदमी बैठ के खा रहे थे तो ये जगह है जिसे कहा जाता है मकाम जाफर जिन इसका वाक़ मैंने यूट्यूब पे देखा मेरे को कुछ इतना आइडिया नहीं है कहा जाता है कि यहाँ पर एक जिन जिसका नाम है जाफर उसने हज़रत हुसैन रजी अल्लाह तुक को कहा कि अगर आप बोलो तो मैं तमाम को हलाक कर दूँ तो आपने मना फरमाया तो ये वो मकाम है जहाँ पर मुलाकात हुई थी मकाम जाफर जी देख सकते हैं तो ये मेरे ख़्याल से मैंने आपको तमाम चीज़ें जो ज़्यादत की थी करबला के मैदान में आपको बता दी कुछ चीज़ें बाकी रह गई होगी तो पता नहीं लेकिन जो चीज़ मुझे मेरे में थी मैंने उसको बता दिया और जो तारीख़ है इसके बारे में और जो हम पढ़ते हदीसें के उनशाला उसको बाद में अगले में